हेलो गाइस, कैसे सब लोग। दोबारा से हम लोग आ चुके हैं डेनिमल्स 2 के वर्ल्ड में। एंड गाइस, ये लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने एक और कदम आगे बढ़ चुके थे समसम को मारने के लिए। अब ये लास्ट है जहाँ पे हम लोग को एक और आगे बढ़ना है ताकि हम लोग समसम को मार सके। और बाय द वे तुम ये देख रहे हो, मालाकाइट को मैंने 14 का कर दिया है, बहुत अच्छा लग रहा है। अब वो लेवल अप होते रहेंगे, पर मेरे पास अभी सिर्फ एक ही पड़ा है वो, इसलिए मैं दोबारा से ना अरेना जाने वाला हूँ। अरेना में थोड़ी सी ये देखो फायर बट लीफ ले आते हैं, मतलब मेरे को तीनों टाइप लेके जाने पड़ते हैं, ठीक है। लेकिन मैं फायर ज़्यादा अच्छे से लेके जाता हूँ, लेकिन आज मैं फायर लेके नहीं जाने वाला, ठीक है। लेट्स गेट स्टार्टेड फाइट। सबसे पहले तो लीफ लेके आ जाते हैं हम लोग। ओह नो, सीधा हराने के बाद मिलता हूँ मैं। डेथ, यस, अब इसको भी हराना है। ओह ये लावा पेड़ इतना मस्त नहीं है, ये वाला फॉल टाइप पोकेमोन। इसका प्रोनाउंसिएशन मेरे को नहीं आती। अबे भाई क्या चालाक बंदा है। ठीक है, इसको छोड़ते हैं, अभी वाटर लेते हैं। अभी तो बिजार्ड से तो मारा नहीं, अभी मर जाएगा ये भी। नहीं मरा, ओके अब मर गया। बूम। अभी ये लाया है ग्रुबल, इसके लिए हमारे पास स्पार्क 8 है। 12 किया है यार, पर ग्रुबल 15 का है। ब्राउन की फाइल, ओके। सीधा इसको भी हराने के बाद मिलता हूँ। हाँ, इसकी एमिंग कर दी, कम कर दी ना इसने, इसीलिए अब तो ये जल्दी से हिप्नोटाइज सब हो जाएगी। इतना सा बचा है एंड जीत जाऊंगा। मत मारियो मत मारियो मत मारियो मत मारियो, बच गया। लेट्स गो। अब आज का रहना हम लोग जीत चुके हैं 2 मिनट के अंदर। अब हो गए 2.5 मिनट। ओह ओके, तो आई थिंक ये देगा दोबारा, इसलिए मैं इसको कर देता हूँ। 15 का हो गया। लेट्स गो। मालाकाइट मस्त बड़ा हो गया। अरे इसकी भी, अरे चलो कोई बात नहीं। 555। बे यार, एक सेकेंड, आई थिंक यस हो चुका है यहाँ पे बड़ा वाला सियप्पा। अभी हम लोग इसको, ओके ये तो 15 का हो गया। तो मेरे पास 559 रुपीज़ है। मैं क्या खरीद सकता हूँ? मेगा चेस्ट, और मैं सभी खरीद सकता हूँ। मैं ट्रेनर पैक खरीदने वाला हूँ यार, बिकॉज मेरे को इनकी बहुत कमी हो रही है, इसलिए मैं ये खरीदने वाला हूँ। 450 का आता है, महंगा आता है बहुत। ओमनी स्टोन 2 अर्थ एंड स्टोन, फायर वाटर, अरे वाह। अब 109 रुपये पड़े हैं, मस्त सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरे को इनको भी वैसे बड़ा करना है। देख रहे हो 9 का है, समझ रहे हो। मैं इसको हराने जाऊँ क्या, पता नहीं है यार, वाट लग सकती है, इसलिए मैं इसको हराऊंगा इस बार। ये वैसे ज़्यादा बड़े लाते हैं हम लोग, जो कैप्टन बैटल करते हैं ना, ये एरिया से थोड़ा सा आगे रहते हैं, पता नहीं कैसे। ठीक है, मैं 20, ओ भाई 20 का तो हमने बात ही नहीं करी थी। चल 20 का नहीं लड़ता मैं। 15 मेरे पास डिस्कैच है, पर मैंने पकड़ा हुआ है। आजा फॉर बैटल, आई मीन यस, वैसे बैटल के लिए तो देख रहा हूँ मैं। क्रिटिकल फायर टाइप इधर ज़्यादा लाएंगे, इसलिए मैं वाटर टाइप लेके आया हूँ। भाई उसका क्रिटिकल, मेरा क्रिटिकल क्या है? ओके, स्क्रैच कर रखा है ना अभी इसमें। अब ये दोबारा आई थिंक स्क्रैच करेगी। प्रोटेस्ट करते हैं, कंफ्यूज। नो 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 नो, मिस कर रही है भाई। 8 का है, बच गया, जिंदा तो बच गया, बस जिंदा बचना था भाई। अभी तो यही संभाल लेगा शायद। ओ भाई ये मर रहा है। मेरे पास कुछ आइटम्स तो पड़े हैं, अभी मैं पहले तो हील स्प्रे यूज़ करता हूँ। अब बोल।
अभी मैं एक बहुत मस्त चीज़ यूज़ करने वाला हूँ। लेट्स गो। इसके साथ विज़ार्ड करने में बहुत मस्त रहेगा। ओके चलो बच गया। ओह ये बहुत कम मेहनत है, अपनी बात कर रहा हूँ। ओह बच गया। दूसरा क्या? सीरियसली टुफनट 20 का, वो भी ऐसे पोकेमॉन 20 के कोई लाता है? स्ट्रॉन्ग है इस पे। ओह यस, चल खुद पे कर अटैक, मेरे पे मत कर। ओह यार डिफेंस इसका बहुत ज़्यादा है। एक सेकंड में एक चीज़ कर सकता हूँ, ये खा लेता हूँ। ओह यस, अब इसका अटैक बहुत बढ़ चुका है। बैकफायर्ड। मैं एक्चुअली ना एक बंकर बेरी भी खा लेता हूँ, इससे वो बढ़ जाता है ना डिफेंस बढ़ाना भी अच्छा है। अब बोल लॉल। चलो आ जाओ, उसे और करें। ओह क्या अटैक कर रहा है, से 5 गुना बड़ा है ये। 15 का है ना मेरा। क्रिटिकल बैकफायर्ड। अबे यार चलो कोई नहीं। भाई पता किसने एक अटैक नहीं करा, सीरियसली। अबे यार अच्छे वाला अटैक में सो जाते हैं। ओ भाई बच गई। ओके चलो थोड़ा सा बचा है अभी भी इसका। फाइनली एक अटैक कर दिए इसने। इसमें हेल्थ तो क्या ही गई है मेरी, ना के बराबर। डेथ। ओके दूसरा ये है, मेरे कोबाल्ट की तो हेल्थ बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ही ज़्यादा। क्या करता हूँ ना, एक इसको पावर पेपर खिलाता हूँ। मेरा एनरिच का इन्वेस्ट कर दिया था ना उसने, वेस्ट नहीं करा था, यूज़ कर दिया था। वेस्ट करना था मतलब फेंक दिया था लावा में। वाटर ब्लास्ट। यार बहुत कम हेल्थ गई है। एक सेकंड में तब से इसे ये नहीं कर रहा, ये वाला अटैक। अरे यार शिट, क्या है यार ये सच में। नो नहीं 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 नहीं। मैं अपना हॉप चॉप को यूज़ भी नहीं कर सकता, वो बहुत छोटा है, 8 लेवल का है। उसके आगे 19 का क्या खड़ा कर दूँ। ओ भाई यार एक बार में तो वहीं तक हेल्थ ले आई। इसको मैं यूज़ नहीं कर सकता। एक सेकंड में इसको एक बार के लिए यूज़ कर सकता हूँ, देखते हैं। भाई खुद को ही कर दिया भाई, सही है। चलो इसने थोड़ा सा वो कर लिया डिफेंस, कुछ नहीं करा इसने वैसे तो एक बार को। ओके लेट्स गो। ये मर जाएगा अब लेकिन। वो बच गया। 1-1 हिट किया मेरे सब के सब, 1-1 हिट किया। बैकफायर्ड है, हेल्थ फायर इज अ बैकफायर। ओके थोड़ा सा बचा है प्लीज, थोड़ा। भाई यार चलो कोई बात नहीं, अब तो गया। मस्त। ओके लेट्स को, इसका भी लेवल अप हो गया, इसको भी कर देता है। 15 का हो गया हम लोगों का कोबाट भी। अब भाई सीधा ड्रैगनों को लेवल अप। अब जब जिंदा था भाई अभी तक, उसने भी करा था बहुत थोड़ा सा। 9 का हो गया, अभी 10 का होगा तो एक न्यू स्किल शायद खुलेगी। 10 में खुलती है शायद, जहाँ तो एक हील किट, वेरी नाइस। अबे यार ओके अभी जो है कब स्किल खुल, 10 तो नहीं 10 में खुल जाती है स्किल। यस उसको फुल हील कर देते हैं हम लोग। अभी यहाँ देखो फुल हील हो चुका है, और ये भी फुल हील हो चुका है। ये 15 का है भाई, मस्त हो गया भाई। 2 ड्रैगन 15 के। इसको मैं 11 का करना है, ये तो बहुत ज़्यादा ही कुछ छोटी रह गई। और ये मेरा फेनेक्रो एक टाइम पे इसने क्या हेल्प करी थी मेरी, को याद है। और हम लोग का विंगल बहुत मस्त था ये भी। इसे मैंने अभी तक एक बार भी लेवल अप नहीं करा, 5 का ही मिला था मेरे को, तब से ऐसे ही बैठा है मस्त, एकदम मस्त चल रहा है।
ओके सो मैं ट्राई करने वाला हूँ, अगर मेरे को क्रिम्सन मिल जाए तो एक बार क्रिम्सन को पकड़ लेते हैं, क्या जा रहा है उसको भी पकड़ने में, ठीक है। 19 का पकड़ूंगा तो 18-17 का मैं नहीं पकड़ता, बस पिछली बार आई थिंक 17-18 का मिला था मेरे को, फिर मैं सिर्फ 19 का पकड़ूंगा, बस एक लेवल बड़ा हो पाएगा। अब यार पर मिले भी तो अबे फायर लीफ टिप यहाँ पे क्या कर रहे हैं वे? फायर टाइप देखो, वोल्केनो चल रहा है नीचे और ऊपर पत्तियाँ हैं। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। पता नहीं कभी मिलेगा यहाँ का, तो मैं पकड़ने नहीं वाला। यहाँ पे 19 का नहीं मिलता ना, सीधा 18-17 के मिलते हैं इधर, मेरे को याद है। अबे यार कब मिलेगा? कोई नहीं, चलो मेहनत का फल। मेरे को मालाकाइट सच में बहुत इजीली मिल गया था, और कोबाल्ट को ढूंढने में सीरियसली बहुत मेहनत लग गई थी। और अभी क्रिम्सन का तो दिख ही रहा है भाई, कितना टाइम हो गया मुझे ढूंढते ढूंढते, और अभी तक कुछ भी नहीं मिला। उसका नाम निशान नहीं मिला, उसके पैरों के चलने का निशान नहीं मिला। ये रेत है वैसे भी, रेत में पता तो चल जाता कहाँ पे है, पर वो भी पता नहीं चल रहा। यार बताना चाहिए था कि इधर ये वाला डायनामॉन्स है और इधर ये वाला डायनामॉन्स है। यार पता तो चलता ही नहीं है यार, पता नहीं कहाँ कहाँ ढूंढ रहे हैं अब हम लोग। हाँ बस ढूंढते हैं और फिर थोड़ा 2 मिनट। मिल गया, यस फाइनली फाइनली। वो भाई का टाइम लगा, सच बता रहा हूँ बहुत टाइम लग गया इसको मिलने में। पकड़ते हैं चलो। भाई क्या हेल्थ ले रहा है, ओ भाई साहब बहुत कम हेल्थ ले रहा है ये तो। कोई बात नहीं, क्रिटिकल था शायद, क्रिटिकल था शायद। तो अब क्रिटिकल में तो इतनी हेल्थ जाएगी नहीं, तो इतनी सी हेल्थ जाएगी, इतनी सी हेल्थ जाएगी ना। मेरी क्रिटिकल देखो इतनी हेल्थ ले गया, हट एक बार नहीं मार पाया। एक भी पार्ट अब इसका स्किप नहीं करने वाला इस वाली फाइट का। ओके इसको पकड़ने के मैं बहुत ज़्यादा ही करीब हूँ। जी बहुत ज़्यादा कम हेल्थ में बच गया वो। अबे ये तो क्या ही मार रहा है, 14 का है। इसके फर्नेस और उसके फर्नेस में बहुत डिफरेंस है। उसका फर्नेस है, इसका फर्नेस ब्लास्ट फर्नेस है। और है भाई कोई बात नहीं, वैसे तो इसके पास रेज है। ओके सो आई थिंक अभी मर सकता है, इसलिए मैं पहले इसको। ओके ये नहीं मरता यार इतनी इजीली। ओ भाई हेल्थ लेते इतनी तगड़ी वाली, लेट्स गो। यस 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 यस। ओ भाई मैं सोच रहा था मेरा डिस्कैच तोड़ देगा, क्योंकि कोई फर्स्ट टाइम मेरा डिस्कैच तोड़ सकता था। सच बता रहा हूँ, सच में लग रहा था मेरा डिस्कैच तोड़ देगा वो। अभी तक किसी ने भी नहीं तोड़ा, जिसको भी मैंने पकड़ा 1 ट्राई में पकड़ लेता हूँ। ओ भाई 19। अबे यार इसको चला गया। अबे नहीं यार, तुम दोनों 6-6 घंटे क्यों लगा रहे हो? 1 घंटे में हो जाओ, मतलब 1 सेकंड में हो जाओ। ओके सो अब मेरे पास क्रिम्सन आ चुका है, जो कि सीरियसली मस्त बात है एकदम। सो गाइज अब मेरा नेक्स्ट एपिसोड का गोल है, मेरे को इस बंदे को हराना है। अब पता नहीं इसका नाम तो मेरे को पता नहीं, अगर मैं पूछना चाहूँगा क्या पता हार ही जाऊँ मैं, ठीक है। मतलब ले ही ले अपने साथ फाइट में, ठीक है। ऑब्वियसली क्या पता डायरेक्ट ले लेते हैं बहुत सारे लोग, सो आई थिंक ये भी ले ही लेगा। सो इसीलिए
अब हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में जाने वाले हैं इस बंदे से लड़ने, फिर उसके नेक्स्ट एपिसोड जाएंगे हम लोग समसम से लड़ने। पता नहीं क्या होने वाला है, पता नहीं। लेकिन उस जो हमारा चेरी था, उसका नाम रखा है नीला वाला जो बंदा था चेरी, उसने हमें बताया था कि समसम के पास डार्क पावर्स हैं, ठीक है। अब समसम के पास डार्क पावर्स हैं तो मतलब कुछ तो अलग होगा ही। क्या पता हम लोग वहाँ लड़ने जा रहे हैं और वो इस प्यार से दिखने डायनामोस का मेगा इवॉल्व करवा दे, है ना। कुछ भी कर सकता है भाई, वो डार्क इवॉल्व करवा दे, डार्क शेलबॉय बना दे इसे, डार्क माइटी शेलबॉय, ठीक है। कुछ नहीं पता, कुछ भी कर सकता है वो, ठीक है। एकदम फर्स्ट एक्सपीरियंस हम लोगों से लड़ेंगे। सो गाइस आई थिंक आज की वीडियो को बस इतना ही। आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब कर दो, थोड़ा सा और आगे बढ़ा दो ताकि जल्दी से जल्दी आ जाए क्रिएटिव वर्ल्ड की वीडियो। पक्का मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले सिया।